तो हेलो गाइस, राधे राधे सभी भाई लोगों को। तो गाइस मैं बताना चाहूँगा आज ये हमारा 4440 एम्पलीफायर, जिसका मॉडल देख सकते हो कुछ इस प्रकार। तो मैं आपको बताना चाहूँगा इसमें ये अभी बंद है। कुछ यहाँ पे वायर भी टूटा हुआ है, जैसे कि ये टूटा पड़े हैं, एक इधर में टूटा पड़ा है। कार्ड का भी मतलब कि 5 वोल्ट जो जाता है कार्ड के लिए, यूएसबी कार्ड के लिए, वो भी टूटा पड़ा है। तो हम देखते हैं क्या प्रॉब्लम है इसमें और कनेक्शन लगाते हैं और सप्लाई दे के देखते हैं क्या होता है। तो गाइस चलिए चेक करते हैं। ये हम जो वायर टूटा हुआ है ये लगाते हैं पहले। तो हमारा 2 तार तो ये है सप्लाई का, तो इसमें 5 वोल्ट और ग्राउंड चेक कर लेंगे। तो गाइस ये वाला तो हमारा ग्राउंड है और ये वाला हमारा 5 वोल्ट होना चाहिए। कुछ ऐसा ही लग रहा है गाइस, 5 वोल्ट हो। तो यहाँ पे डायरेक्ट चेक कर लेते हैं। ये 5 वोल्ट का है गाइस। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे 7805 लगा है। तो ये वायर यहाँ से आ रहा है 5 वोल्ट के लिए और ये ग्राउंड आ रहा है हमारा। तो हम इन दोनों को लगाते हैं और फिर आगे देखते हैं क्या होता है। तो गाइस हम ये दोनों वायर पहले सोल्ड कर लेते हैं अच्छे से, ताकि लगने में आसानी हो जाए। तो गाइस मैं एक बार और चेक करना चाहूँगा। ये मैंने अर्थ ले लिया यहाँ से और यहाँ पे चेक करूँगा बजर लगा के। मीटर को वो कंटिन्यूटी मोड में लगा लेंगे। ये अर्थ का वायर है मेरा। तो गाइस मैं आप लोगों को दिखा दूँ, यहाँ पे 5 वोल्ट और GND लिखा हुआ है। देखो, आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। देखो यहाँ पे 5 वोल्ट लिखा हुआ है। तो आप लोगों को दिखाना चाहूँगा गाइस, देखो ये 5 वोल्ट है हमारा। देखो ये GND है, ये 5 वोल्ट है। ये दोनों आप देख सकते हो अच्छे से। तो हम लगा लेते हैं। तो हमारा 5 वोल्ट इधर वाला, GND इधर वाला है। तो ये हमारा ग्राउंड है। तो हम ग्राउंड को ग्राउंड के साथ अटैचमेंट करेंगे। ये हमारा GND लग गया और यहाँ पे हम 5 वोल्ट को लगा देंगे। तो गाइस फाइनली मैं लगा चुका हूँ वायर और अब हम इसमें सप्लाई दे के देखते हैं। तो मैं वायर लगाने जा रहा हूँ। तो गाइस फाइनली आप लोग देख सकते हो हमारे एम्पलीफायर के अंदर लाइट आ चुका है हमारे यूएसबी कार्ड के अंदर। लेकिन हम इसका ऑडियो नहीं आया अभी गाइस। तो ऑडियो के लिए हम स्पीकर वायर लगाते हैं।
तो गाइस हमारा सॉन्ग भी चालू है, लेकिन अभी ऑडियो नहीं आ रही है। तो गाइस मैं आप लोगों को बता दूं, आईसी भी ख़राब है इसका। यहाँ पे ऑडियो नहीं आ रहा, आईसी भी चेंज करना पड़ेगा। तो गाइस इसमें आईसी बदलते हैं और देखते हैं क्या होता है। तो गाइस हमने ये खोल दिया है, देखो यहाँ पे डबल आईसी लगा हुआ है। ये इसका नंबर 4440 है, ये आप देख सकते हो। तो इसमें हम आईसी डालते हैं, आईसी चेंज करके देखते हैं क्या होता है। इसमें आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, देखो हमने ये निकाल लिया, आईसी को बाहर निकाल लिया हमने। और गाइस मैं दिखा दूँ, ये देखो नया आईसी, इसका नंबर मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखो मैं आप लोगों को दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, CDA 4440, ये 4440 आईसी है। ये हम नया आईसी इसमें लगाएंगे। तो गाइस आप लोग देख सकते हो आईसी डल चुकी है, इसको रीसोल्ड कर लेते हैं। इसको अच्छे से रीसोल्ड कर लेते हैं। तो गाइस ये आप देख सकते हो हमारा आईसी लग चुका है एकदम अच्छे से। ये आप देख सकते हो एकदम अच्छे तरीके से लगा दिया। तो चलिए आइए टेस्टिंग करते हैं। तो गाइस हमने पावर सप्लाई दे चुके हैं एम्पलीफायर में, आप लोग देख सकते हो, ये देख सकते हो यहाँ पे पावर सप्लाई आ चुकी है। तो हम देखते हैं वॉल्यूम बढ़ा के। तो गाइस मैं आपको बताना चाहूँगा, देखो वीडियो थोड़ा ज़्यादा लंबा ना करते हुए, तो गाइस मैं बताना चाहूँगा, देखो इसका डायग्राम कुछ इस प्रकार है। यहाँ से हमारा ये 4440 बोर्ड के लिए AC वोल्ट आता है। तो यहाँ पे जो लगता है ब्रिज रेक्टिफायर पे, एक वायर इधर में एक वायर इधर में, तो यहाँ पे नेगेटिव यहाँ पे पॉजिटिव 12 वोल्ट सप्लाई हमारी बनती है। यहाँ पे 12 वोल्ट हमारा मेन कैपेसिटर होता है। और उसके बाद में यहाँ ये बेस ट्रेवल के लिए सेक्शन बनाया हुआ है। तो इसमें यहाँ से एक रेजिस्टेंस लगते हुए यहाँ भी हमारे वोल्टेज दिए गए हैं इसको चलाने के लिए। फिर इधर में आ जाइए, इधर दोनों आईसी के लिए 12 वोल्ट इधर सप्लाई ये जंपर के थ्रू, 12 वोल्ट इधर सप्लाई ये जंपर के थ्रू, और यहाँ से एक इनपुट यहाँ पे, एक इनपुट यहाँ पे, इस तरीके से इनपुट दिया गया है। और मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि 4440 की 3 नंबर और 5 नंबर पिन हमारी ऑडियो आउटपुट होती हैं और 2 नंबर पिन ऑडियो इनपुट होती है।
ये 4440 का डायग्राम है, ठीक है। और इसमें मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, एक यहाँ पे LM7805 लगा हुआ है, तो ये 12 वोल्ट से 5 वोल्ट रेगुलेट करता है। तो वो 5 वोल्ट यहाँ से सीधे हमारे USB कार्ड के लिए जाते हैं, जो हमारा USB कार्ड चलता है। फिर यहाँ से USB कार्ड से एक ग्राउंड और 2 लेफ़्ट राइट ऑडियो इनपुट के लिए वायर निकलती है। यहाँ से निकल के सीधा हमारा ऑडियो इन दोनों कैपेसिटर पर रेजिस्टेंस के थ्रू दिया गया है बास ट्रेबल बोर्ड में, और बास ट्रेबल बोर्ड से एक मास्टर वॉल्यूम के माध्यम से यहाँ पे दोनों चैनलों को ऑडियो दी गई है। तो गाइस कुछ इस तरीके से है ये। तो गाइस हमारा एम्पलीफायर ओके हो चुका है। तो गाइस मैं आप लोगों को बता दूं, हमारा एम्पलीफायर ओके हो चुका है। तो गाइस ये वीडियो आप देख रहे हैं मेरे YouTube चैनल पर। मेरे YouTube चैनल का नाम इलेक्ट्रॉनिक ट्रेनिंग सेंटर। तो गाइस चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।